अगर कोई वर्ड एंड होता है एस ई एस आई ई एस एस ई सी ई एस एस से तथा वह हिसिंग साउंड प्रोड्यूस करता है तो सिर्फ कॉमा लगाकर पॉजेसिव केस बनेगा। एग्जाम्पल्स, फिश, इसमें एस नहीं लगेगा, एपोस्ट्रॉफी कॉमा सिर्फ लगेगा। फिश एक्वेरियम, जस्टिस एस हट जाएगा, कॉमा लगेगा। जस्टिस सेक, गर्ल्स हॉस्टल, कैंडिडेट्स लिस्ट, चिल्ड्रंस पार्क, लेडीज़ पार्लर, सब में एस हट जाएगा, सिर्फ कॉमा रहेगा पॉजेसिव केस बनाने के लिए। मेंस सैलून, एस हट जाएगा। और इस तरह से हम बना सकते हैं। अगर हिसिंग साउंड हो तो सिर्फ कॉमा लगाकर पॉजेसिव केस बनाते हैं। ओके, थैंक यू, बाय, हैव अ नाइस डे। जय हिंद, जय भारत।